अजमेर में खुलने जा रही है अभी तक की सर्वश्रेष्ठ क्रिकेट एकेडमी। बीसीसीआई लेवल 1 के कोच और पूर्व रणजी खिलाड़ी कोच रहेंगे। 1 नवंबर से खुलने जा रही है एकेडमी, जिसका रजिस्ट्रेशन फीस 700 रुपये और महीने की फीस 1500 रुपये है। खिलाड़ियों को क्रिकेट टूर पर ले जाया जाएगा और प्रैक्टिस मैच खेलने की सुविधा भी दी जाएगी। अन्य सुविधाएं टर्फ विकेट, सीमेंट विकेट, बैटिंग विकेट, फिटनेस सेशन, फील्डिंग सेशन, बैटिंग और बॉलिंग सेशन, वीडियो एनालिसिस। श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय जीआरपी अजमेर के निर्देशानुसार दीपावली पर्व को मद्देनजर रखते हुए जीआरपी और आरपीएफ के साथ रेलवे स्टेशन अजमेर पर फेस्टिवल स्पेशल ट्रेनों पर गश्त चेकिंग बदमाशान की गई। दीपावली पर्व को देखते हुए निरंतर गश्त चेकिंग बदमाशान जारी रहेगी। भगवान सिंह, एएसआई थाना प्रभारी, जीआरपी थाना अजमेर।